दोस्तों, अगर आप लेना चाहते हैं अपने लिए एक परफेक्ट HF ड्राइवर तो फिर ये वीडियो आपका बजट और क्वालिटी दोनों का बैलेंस कर देगा, ये मैं आपको वादा करता हूँ। क्योंकि आज ये जो 4 HF ड्राइवर का ड्राइवर यूनिट आप देख पा रहे हैं, ये सभी कुछ 750 के अंदर आते हैं, यानी कि 110 वाट का HF ड्राइवर यूनिट होने वाला है। और इन लोगों का बजट के अनुसार मैंने यहाँ पर सजा के रखा है, छोटे से शुरू करके बड़ा तक, मतलब कि कम प्राइस से शुरू करके ज़्यादा प्राइस तक। यहाँ पे हर एक क्वालिटी का आप देख सकते हैं। मेरे पास 4 अवेलेबल है, हार्वर्ड, Q1, ATI Pro एंड द बॉस P ऑडियो। ये चारों के अंदर आप लोगों को साउंड क्वालिटी का डिफरेंस क्या होता है ये पता चल जाएगा इनका साउंड टेस्टिंग के दौरान, और इन लोगों का मॉडलिंग कैसा होने वाला है, और इनके अंदर कैसा डायफ्राम फिट होता है, और इसका प्राइस खास तरफ से कितना रहता है, आपका बजट को भी कितना सूट करता है, ये आपको पता चल जाएगा इस वीडियो के अंदर। सो फिर लेट्स स्टार्ट, एक एक करके सभी को बाहर निकल लेते हैं। तो सबसे पहले हमने खोल लिया है हार्वर्ड को पहले अनबॉक्स कर लेता हूं। इसका मैग्नेट का डायामीटर जो है वो देख के तो आप हैरान थोड़ा सा रह जाएंगे, क्योंकि वो ये देखिए दोस्तों, यहाँ आपको बोल्ट से टाइट करने का ऑप्शन दिया जाता है। अभी तो फिलहाल में बहुत सारी कंपनीज जो हैं अपने अंदर ये जो हॉर्न वाला सिस्टम है ये उठा देना चालू कर दिया है, क्योंकि ये बोल्ट ज़्यादा सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं हम लोगों को HF ड्राइवर की ये यूनिट के साथ। तो फिर अब है बारी Q1 की। Q1 को खोल लेता हूँ, D750N। ओ, ये तो मैंने बहुत HF देखे हैं पर किसी के अंदर उतना आंख में नहीं आया। ये है एलन की। इस HF ड्राइवर को सेटअप करने के लिए जिसका ज़रूरत आपको सबसे ज़्यादा पड़ेगा, Q1 उसका ध्यान रखता है भाई, आपको एक फ्री में प्रोवाइड कर देता है। लो भैया, आपको मार्केट में जाने का ज़रूरत नहीं, हो जाएगा। देखिए भाई, ये सभी को मैं आप लोगों के सामने पहले रख देता हूँ, उसके बाद इन लोगों के ऊपर बात करेंगे। ये वो ATI Pro वालों, ये भी एडवांस रहते हैं। ये अपने HF ड्राइवर को टाइट करने के लिए HF के बॉडी के साथ जो बोल्ट लगते हैं वो बोल्ट फ्री में प्रोवाइड करते हैं। हार्वर्ड के अंदर भाई देखने के लिए हमको नहीं मिला। अब आ गया ATI Pro। ये रहा इनका ड्राइवर। वो ये तो हाथ से मुझे काफ़ी हेवी वेट लगा पहले से ही। देखेंगे जब इसका साउंड टेस्ट होगा, दूध का दूध पानी का पानी तो वैसे ही होना है। देखने में जो जैसा भी हो, क्वालिटी डिपेंड्स भाई। अब निकलेगा बॉस। बॉस क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि ATI Pro, Q1, हार्वर्ड आपने देख ही लिया, ये भी प्रोवाइड करते हैं भाई अपने साथ। और ये देखिए, ये निकल के आ गया हमारा P ऑडियो का जो ड्राइवर यूनिट 750 में अवेलेबल होता है मार्केट में। ये भी देख लीजिए, ये भी बोल्ट से ही टाइटनिंग किया जा सकता है। अब बात है इन लोगों के अंदर कैसा आपका डायफ्राम सेटिंग होगा, वो भी मैं दिखा देता हूँ। देखिए भाई, ये है P ऑडियो की तरफ से आती है ओरिजिनल क्वालिटी का HF ड्राइवर का डायफ्राम। ये अवेलेबल मिलता है हमारे पास, किसी भी दुकान में जाओ आपको अवेलेबल मिल जाएगा। ये जो डायफ्राम है, इनको मैं खोल के भी दिखा देता हूँ, इनका क्वालिटी क्या आती है। देखिए, ये यहाँ आपको P ऑडियो का ओरिजिनल लोगो दिख जाएगा, ठीक है। इसका कलर देखिए, और यहाँ कलर का जो चमक है वो देख लीजिए। ये P ऑडियो की तरफ से आती है भाई। ये सभी आपका जो ड्राइवर यूनिट है सभी में ही सेटिंग हो जाएगा आसानी से, सबके लिए ही आप यूज़ कर सकते हो ये। और एक बार बता देता हूँ, ये जो 4 आप देख रहे हैं, ये चारों के 4 110 वाट के अंदर आते हैं। सो
चलिए इन चारों का साउंड टेस्ट देख लेते हैं, उनके बाद इसके प्राइस रेंज के ऊपर भी बात कर लेंगे। फिर दोस्तों इन 750 यानी कि 110 वाट का HF ड्राइवर को टेस्ट करने के लिए हम जो यूज करेंगे वो है ATI Pro की तरफ से आती है 750 वाट HF ड्राइवर को रन करने के लिए एक सर्किट बोर्ड। उसके जरिए इसका भी क्वालिटी आप देख लीजिए, ये है भाई ATI Pro की तरफ से आती है। इसके जरिए हम टेस्ट करेंगे इन चारों HF ड्राइवर को और साउंड क्वालिटी क्या होती है ये रहेगी आप लोगों के सामने एक्सक्लूसिवली। देख लिया आपने साउंड टेस्ट। अब बात कर लेते हैं इन लोगों का प्राइस रेंज के बारे में। तो जैसे कि मैंने बोला था यहाँ हार्वर्ड से शुरू होती है। हार्वर्ड आपको आएगा अभी मार्केट में 3000 से 3200 रुपए के अंदर एक पीस, 3000 से 3200 रुपए के अंदर एक पीस आएगा ये हार्वर्ड वाला ड्राइवर यूनिट, जो कि है आपका 110 वाट का। और उसके बाद आएगा आपका Q1 भाई साहब आपको पड़ जाएगा 3500 रुपए के अंदर। ये भी है आपका 110 वाट का HF ड्राइवर यूनिट। उसके बाद आएगी आपके लिए ATI Pro इन दोनों से थोड़ा सा महंगा है दोस्तों। ये आपको 4000 से 4200 रुपए के अंदर एक पीस मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा 110 वाट में। और सबसे आखिर में जो हमारा बॉस आता है P-Audio की तरफ से, जो एक आती है जाना माना सा HF ड्राइवर का मॉडल BMD760, ये आपको 110 वाट में अवेलेबल हो जाती है 5400 रुपए के अंदर अपने लोकल
मार्केट में एक पीस। सो फिर मिलेंगे नए किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।